कामोठे शहर कार्याध्यक्ष आणि नेहमी समाजिताच्या उपक्रमात आघाडीवर असणारे गौरव पोरवाल तसेच सामाजिक कार्यकर्ते नितीन पगारे यांच्या आयोजनाखाली पंधरा ऑगस्ट स्वातंत्र्य दिनानिमित्त शेतकरी कामगार पक्षाच्या वतीने स्वच्छता दूत आशा वर्कर आरोग्य सेविका व स्मशान कर्मचाऱ्यांचा सन्मान सोहळा कामोठे सेक्टर वीस से येथे पार पडला सामाजिक कार्याची दखल घेत सन्मानितांना प्रशस्तीपत्रक प्रदान करून गौरवण्यात आले कार्यक्रमाची सुरुवात महिलांच्या हस्ते ध्वजारोहणाने झाली उत्साहपूर्ण वातावरणात पार पडलेल्या सोहळ्यास माजी आमदार बाळाराम पाटील माजी नगरसेवक शंकर म्हात्रे देवीशंकर पोरवाळ ज्ञानेश्वर म्हात्रे माजी नगरसेवक प्रमोद भगत रमेश गोरे सचिन झंझणे प्रमोद हडवळे अमित तिवारी रणजित सिंग मंगीलाल प्रजापती महिला अध्यक्ष उषा झंजणे उपाध्यक्ष सोनल बिसे तुकाराम आवती नौदल अधिकारी जीत सिंग बलदेव सिंग तसेच मोठ्या संख्येने नागरिक उपस्थित होते गौरवपुरवाल हे दरवर्षी स्वातंत्र्य दिन प्रजासत्ताक दिन आणि इतर महत्वाच्या प्रसंगी सामाजिक शैक्षणिक व स्वच्छता अभियानासारखे उपक्रम राबवतात त्यांच्या या सातत्यपूर्ण कार्यामुळे स्थानिक पातळीवर जनतेत ऐक्य आणि प्रेरणा निर्माण होते या उपक्रमातून स्वच्छता श्रम व समाज योगदान देणाऱ्या व्यक्तींना प्रोत्साहन मिळावे तसेच सेवाभाव वृद्धिंगत व्हावा हा संदेश देण्यात आला आभार आज का ये जो प्रोग्राम है पंद्रह अगस्त का ये हमारे लिए बहुत मायने रखता है क्योंकि हम इस दिन उन सारे लोगों को अपने साथ में मिला के झंडा बंधन करते है जिनको जिनकी वजह से हमारी जिंदगी एक भी दिन नहीं चल सकती आज स्वच्छता कर्मचारी जो है स्वच्छता तो दूध जो है अगर एक भी दिन हमारा अगर घर का जो भी कचरा हम लोग जमा करते हैं अगर एक भी दिन नहीं उठाए तो हमारी जिंदगी अस्त व्यस्त हो जाती है वो हमारे लिए ट्वेंटी खड़े हुए हैं हमारे लिए रोड साफ करते हैं गटर साफ करते सब कुछ करते जो तो हमारी जिंदगी में बहुत जरूरी है आज आशा वर्कर है आरोग्य आरोग्य सेविका है इन सारे लोगों की वजह से हमारी जिंदगी बड़ी आसान है तो मैं आज ये जो पंद्रह अगस्त है अगर हम लोगों की जिंदगी से ये दूर हो जाए तो हमारी आजादी अपने आप खत्म हो जाएगी तो मैं सभी लोगों से बोलना चाहूंगा सभी देशवासियों से बोलना चाहूंगा कि अगर आपने अपने साथ में रहने वाले इन सारे कर्मचारियों की इज्जत नहीं की तो आपकी जिंदगी एकदम बेकार है आपको उन सारे लोगों सारे घटक को जो जो हमारे लिए 24 घंटे काम में आते हैं उन सारे लोगों को हमें इज्जत करनी है और उनका सम्मान करना है आज आपने विदेशों में शायद देखा होगा कि जो स्वच्छता कर्मचारी है वो मर्सिडीज जैसी गाड़ियों में चलते हैं पर अपने देश का दुर्भाग्य है कि हमारे यहाँ पे लोगों को अच्छी तरह सैलरी भी नहीं मिलती तो हमको ये कोशिश करनी चाहिए एक इंडिविजुअली लोगों को खत लेटर लिखने चाहिए सरकार को कि भाई इनकी जो सेवाएं हैं उनके लिए इनकी सैलरी बढ़ाई जाए आज आपने देखा हुआ कि कमोटाई जैसा जो शहर है उसमें जो बड़े लोग हैं उनकी गलतियों की वजह से खामियाजा इन लोगों को भुगतना पड़ता है तो आपने देखा होगा जो हमारे इंजीनियर्स है सड़कों या म्यूनिस्पल कारपोरेशन वो लोग अपना जो पाइपलाइन है कटर की वो छोटी डाल देते हैं उसके बाद जब कटर चौकअप हो जाता है तो उन लोगों को मेहनत करना पड़ता है तो गलतियां इनका उनकी खामियाजा इनको भुगतना पड़ता है तो हमारे सभी लोगों को मैं चाहूंगा कि वो एक अवेयरनेस फैलाएं कि जो भी गलती करे उनको उनका कंपनेशन इनको देना देना चाहिए आज हमारे साथ में स्वच्छता कर्मचारी और आशा वर्कर को मैं बहुत बहुत धन्यवाद देता हूं हमारा जो साथ है हमेशा इसी तरीके से, तरीके से देते रहे जिससे कि हमारी जिंदगी अच्छी चलती रहे आज 15 अगस्त हमारा जिंदगी का 79 नाइन स्वतंत्रता दिवस है उन्यासीवा स्वतंत्रता दिवस है और इस स्वतंत्रता देखता हूँ कि हम लोग पीछे की तरफ चलते चले जा रहे हैं हमारी जो मीन जैसे आज देखते हो मोबाइल के गुलाम हो चुके हैं हम उन सारी गैजेट्स के गुलाम हो चुके हैं इनके बिना हम दो मिनट जी नहीं सकते तो ये सारी आजादी हमारी तब बेकार है जब हम इन सारी चीजों के गुलाम बन जाते हैं हम लोगों को अपनी स्वास्थ्य अपने आजू बाजू के एनवायरमेंट आप आज देखते हो आप पेड़ कमौटे में काफी अच्छी ग्रीनरी लग रही है लेकिन ये रखना और इसका देखभाल करना हम लोगों की एक बेसिक ड्यूटी है हमारा कर्तव्य है तो स्वतंत्रता दिवस के मौके पर मैं सारे लोगों को सही है बोलना चाहूंगा कि आप लोग अपने देश को आजाद रखने के लिए इस सारी जो चीजें हैं इन सारी चीजों का पूरी तरीके से आपको योगदान देना पड़ेगा तभी हम लोग पूरी तरीके से आजाद हो पाएंगे जय हिंद जय महाराष्ट्र स्वतंत्र दिन स्वतंत्र दिन आचार निमित्ताना आपण सारे जण या ठिकाणी ध्वजारोहणासाठी एकत्र आलेलो हो। आहोत मी आपणा साऱ्यांना सुरुवातीला स्वातंत्र्य दिनाच्या मनापासून शुभेच्छा देतो या ठिकाणी कामोठेश्वर शेतकरी कामगार पक्षाच्या वतीनं ज्या अत्यावश्यक सेवेतले कर्मचारी आहेत त्यांचा सन्मान सोहळा करण्यात आलेला आहे आपण साऱ्यांचं मनापासून अभिनंदन करतो आपण जी सेवा या परिसराच्या दृष्टीनं देत आहे त्या सेवेचं महत्त्व या सन्मानाच्या माध्यमातून निश्चितपणानं माझ्या सहकाऱ्यांनी अधोरेखित केलेलं आहे त्यांचंही मनापासून अभिनंदन करतो एक चांगला उपक्रम या ठिकाणी स्वातंत्र्यदिनाच्या निमित्तानं केल्याबद्दल आपलं मनपूर्वक आभार करतो अभिनंदन करतो आणि पुनशे एकवार आपल्या साऱ्यांना स्वातंत्र्य दिनाच्या मनापासूनच्या शुभेच्छा देऊन मी थांबतो जय हिंद जय